एक रेलवे स्टेशन पर कई दिनों से खड़ी ट्रेन पर एक बड़ा बाज अपना घोंसला बनाता है। उसने अंडे दिया और कुछ समय में उनमें से नन्हे चूजे निकल आए। बाज बहुत खुश था। एक दिन वह शिकार की तलाश में गया। तभी ट्रेन अचानक चल पड़ी और दूर निकल गई। लौटकर बाज आया तो ट्रेन वहां नहीं थी। वह चूजों को हर ओर ढूंढता रहा, पर सब व्यर्थ। दुखी होकर एक पेड़ पर बैठ गया। तभी ट्रेन वापस आई। बाज खुशी से झूम उठा। उसने अब पेड़ पर ही घोंसला बनाया, लेकिन फिर भी उसकी आंखों में आंसू थे, क्योंकि आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।